वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो ये जो वीडियो है ये Ino3D iChill 3070 का पीसी बिल्ड है। तो सूरज भाई, हम लोग ने इसमें अभी क्या क्या कंपोनेंट्स यूज़ किया? PS बिल्ड की देखें तो अपने इंटेल का बिल्ड किया था। अभी इस बार हमने AMD का बिल्ड किया था। AMD में हमने स्टार्टिंग में आता है Ryzen 9 के लिया है प्रोसेसर। Ryzen 9 प्रोसेसर आपका आता है 12 कोर 24 थ्रेड के साथ आता है। तो आपको मैक्स फ्रीक्वेंसी आपको 4.5 तक देखने को मिल जाती है। तो प्राइस पड़ता है आपको अराउंड 48,000 रुपीज़ होगी। तो मदरबोर्ड की तरफ आता है तो मदरबोर्ड हमने यूज़ किया है Asus की तरफ से आने वाला Asus B550F गेमिंग वाईफाई, जो कि आता है वाईफाई ब्लूटूथ एनेबल के साथ आता है। और इसके अंदर भी आपको 2 NVMe के स्लॉट देखने को मिल जाते हैं। Asus में आपको B550 में 2-3 वेरिएंट देखने को मिल जाती है, जो कि आता है F गेमिंग विदाउट वाईफाई। इसमें A गेमिंग भी आता है, जो कि प्योर वाइट कलर के आता है। किसी को वाइट थीम पीसी बिल्ड करना है तो आपको वाइट पीसी के लिए आपको A गेमिंग लेना पड़ता है। तो प्राइस पड़ता है आपको 18,800 रुपीज़ होगा। तो रैम की तरफ आता है, रैम ने हम यूज़ किया है जिसके की तरफ से आना, जिसके ट्राइडेंट जो कि आता है 16x2 3200 फ्रीक्वेंसी के साथ आता है। इसका प्राइस पड़ता है आपको 14,300 रुपीज़। तो इसके अंदर हम 8x4 भी ले सकते थे, बट ऐसा नहीं कि इनको फ्यूचर में अपग्रेडेबल ऑप्शन ही था। इसके लिए हमने 16x2 का रैम स्टिक का किट लिया। किट में आपको ऐसा डिफरेंस देखने को मिलता है, इतना परफॉर्मेंस का लेटेंसी थोड़ा सा मिनिमल डिफरेंस होता है। अब किट लो तो किट ही लो, वरना बेटर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो प्राइस आपको 14,300 देखने को मिल जाती है। ओके, तो स्टोरेज की तरफ आते हैं तो स्टोरेज हमने यूज़ किया सैमसंग की तरफ से आने वाला 980 500 GB NVMe, जो कि Gen 3 का एनेबल्ड के साथ आता है। आपको स्पीड मिलता है, आपको 3000 रीड एंड राइट्स देखने को मिल जाता है स्पीड। और एक बाकी Gen 3 इसके लिए हम इसीलिए हमने से सेकंड स्लॉट में यूज़ किया है। फर्स्ट स्लॉट एम्प्टी छोड़ा, क्योंकि फ्यूचर में हम कस्टमर Gen 4 में अपग्रेड करने वाले हैं। तो प्राइस पड़ता है आपको 6,800 रुपीज़ होंगे। PSU हमने यूज़ किया PSU कोलोमाशा की तरफ से आने वाला 75080 प्लस गोल्ड, जो कि आता है फुली मॉडल 5 years वारंटी के साथ आती है। इसका एफिशिएंसी अच्छा आता है। नॉर्मल आप 750 इन ब्रॉन्ज भी ले सकते हो, बट रिकमेंड नहीं करूँगा। 3070 डाला है तो थोड़ा सा PSU में अपग्रेड करना एक बेटर ऑप्शन है। तो प्राइस पड़ता है आपको 9,000 रुपीज़ होंगे। ओके, तो GPU की तरफ आता है। GPU हमने यूज़ किया Ino3D की तरफ से आना iChill X4, जो कि आता है 3078 GB ग्राफिक कार्ड आता है। 4 फैन देखने को मिलते हैं, जो कि आपको इसके अंदर RGB का ज़्यादा यूटिलाइजेशन है। मीन्स थोड़ा किसी को RGB वगैरह चाहिए तो इसमें ज़्यादा यूज़ किया है। और बाकी उसी एडिशन आता है 4K रिजोल्यूशन रेडी आता है। 4K रिजोल्यूशन मीन्स इन टर्म्स आप एडिटिंग वगैरह कर पाते हो 4K रिजोल्यूशन पे। तो इसके लिए इसमें नॉर्मल सब में 4 DP 3 DP एक HDMI पोर्ट आती है। तो नॉर्मल सब सेम ही होते हैं। ग्राफिक कार्ड आप डिफर करते हो कौन सा ग्राफिक कार्ड ले रहे हो, उसके ऊपर उसका प्राइसिंग डिफर होता है। तो प्राइस पड़ता है आपको 85,000 रुपीज़। तो AI की तरफ आते हैं तो AIO हमने यूज़ किया Gigabyte की तरफ से आना Aorus 360 ml, जो कि आता है 60x60 का सेंटीमीटर वाला डिस्प्ले है, जो कि आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। टेम्परेचर सेट करना है सेट भी कर सकते हो। GPU का CPU का कस्टमाइज डिस्प्ले करना है तो वो भी कर सकते हो। कस्टमाइज जो भी पिक्चर्स वगैरह लगाना है तो वो भी लगा सकते हो। डीपर्स आपको ये कौन सा क्या यूज़ करना है। तो नॉर्मली ये 360 मतलब इसमें 240 भी आता है ये डिस्प्ले वाला, और 360 भी वाला भी आता है। तो नॉर्मली ये क्यों लेना पड़ता है, मतलब नॉर्मली आप थोड़ा सा फंकी टाइप देखने के लिए वो भी यूज़ हो सकता है। और किसी को मतलब देखना है कि मेरा GPU यूटिलाइजेशन कितना हो रहा है, CPU कितना यूटिलाइजेशन, तो ये डायरेक्ट आपको ऑन द रियल टाइम पे देखने को मिल जाता है। तो प्राइस पड़ता है आपको 17,500 रुपीज़ होंगे। कैबिनेट हमने यूज़ किया कोलोमाशा की तरफ से आना MB511 ERGP, जो कि आता है 3 फैन प्री इंस्टॉल के साथ आता है, जो कि ERGP आता है। इसके अंदर फ्रंट में भी आप लिक्विड कूलर सपोर्ट कर सकते हो, ऊपर भी लिक्विड कूलर सपोर्टेड है। मीन्स आपको आगे लगाना है ऊपर लगाना, डिपेंड्स अपन यू कि आप कैसा आपका डिज़ाइन कैसा लुक वगैरह ऐसा सेट करना। तो देख सकते हो इसके अंदर आप टेम्परेचर वगैरह इस पर सेट हो चुका है। मतलब देख सकते हो कि आप GPU का कितना यूटिलाइजेशन डिग्री पे चल रहा है। GPU भी देख सकते हो, CPU भी देख सकते हो। आप कौन सा क्या रखना है उसको ऊपर डिफर करते हैं। नॉर्मली आप देखो ग्राफिक कार्ड में भी 4 फैन दिया रहता है, जो कि iChill की तरफ से आने वाला है। तो प्राइस पड़ता है आपको ओवरऑल आपको 2,08,000 रुपीज़ ओनली, मतलब इंस्टॉलेशन एंड एवरीथिंग। तो खास कस्टमर आए हम पुणे की तरफ से, पुणे से डायरेक्ट थाने में आए, तो आप देख सकते हो उनके रिव्यू आप चेक कर सकते हैं। सर, आप पुणे से आए हो टोटली पूरे बिल्ड के लिए, तो कैसा था आपका एक्सपीरियंस? सबसे पहले तो बिगेस्ट थैंक टू सूरज। उन्होंने काफ़ी मतलब स्मूथली सब कुछ किया। मैं पिछले 1 हफ्ते से उनके कांटेक्ट में था। रेगुलर हमारे व्हाट्सएप पे बातें हो रही थी। सारे उन्होंने कंपोनेंट्स वगैरह मुझे प्रॉपरली गाइड किया, और काफ़ी मतलब रेट्स भी एकदम एक्यूरेट लगाया। मतलब प्रॉपर रेट में पूरा CPU मेरा जो ड्रीम एक PC था RTX 3070 Ryzen 9 का, वो पूरा एक बना लिया। बिग थैंक्स टू सूरज एंड ग्रीन एप्पल कंप्यूटर। ओके, तो थैंक यू सो मच। और गाइस, ये था पूरा बिल्ड। आई होप कोई वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड ऑल योर विशेस कम टू गाइस, बाय बाय।